जो चोर गाड़ियों को चोरी करके ले जाते हैं, आज उनका गाड़ियों का पाप देय बनेगा। आओ देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी की है। लगता है यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन इसको देखने से पहले बेटा, इस गरीब माँ को देखकर इग्नोर मत करना। मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़ती हूँ। क्या मेरे लिए इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करोगे? मेरे बेटा, इस गरीब माँ के लिए कर दो। और हाँ, जाते जाते कमेंट में एक बार जरूर आई लव माँ लिख देना। और इसका तो पाप देही बन गया।